अरे बाप रे बाप, ये क्या पड़ा है जंगल में? अरे वाह, ये लाल पीली हरी कैंडी है, चलो खा लेता हूँ। लाल वाली मेरी फेवरेट है, ये सबसे पहले खाता हूँ। अरे ये सब तो खाली पड़ी है और ऊपर से बहुत भूख लगी है। चिंटू बेटा चिंता मत करो, तुम्हारी मम्मी आ गई है, तुम्हें भूख लगी है ना। चलो एक काम करते हैं, इसको इस जगह गड्ढा करके गाड़ देते हैं और साथ में पानी भी डाल देते हैं। चलो चिंटू बेटा हम अब घर चलते हैं, सुबह देखते हैं क्या होता है। विराट कोहली और MS धोनी के लिए तो हर कोई लाइक सब्सक्राइब करता है, लेकिन आज देखते हैं अपने मेहनती पापा के लिए कौन कौन लाइक सब्सक्राइब करता है और कमेंट में पापा लिखता है। मम्मी मम्मी वो देखो इतनी सारी कैंडीज। हाँ बेटा, यह तो वही ही कैंडी है जो हमने कल गाड़ी थी। हाँ मम्मी, आज तो मजा आएगा। हाँ बेटा चलो जल्दी से चॉकलेट खा लो। चलो मैं भी अपनी भूख मिटा लेती हूँ दोस्तों। गरीब के लिए लाइक सब्सक्राइब करो।